इसका घाट चेंज करके हम लोग चेक देख लिए हैं। अभी इस सॉकर को हम लोग इस नए गाड़ी पे लगाएंगे, चेक करेंगे ये साउंड हो रहा है या नहीं। ये नया गाड़ी है, इसमें हम चेक करेंगे। नया गाड़ी में ऐसा कोई साउंड नहीं है, पुराना सॉकर में साउंड हो रहा है। अभी ये पुराना सॉकर हम नए गाड़ी में लगा के चेक करेंगे। ये पुराना सॉकर नए गाड़ी में लगाए हैं हम लोग। अभी चेक करेंगे जे इस नए गाड़ी में पुराना सॉकर का साउंड हो रहा है या नहीं हो रहा है। और पुराना गाड़ी में नया सॉकर लगाए हैं, लगा के चेक करेंगे जे नया सॉकर में साउंड हो रहा है या नहीं हो रहा है। अभी हम लोग पुराना सॉकर को चेक करेंगे जे नए गाड़ी पे साउंड हो रहा है या नहीं हो रहा है। पुराना सॉकर नए गाड़ी में, पुराना गाड़ी में लगा के, नया सॉकर पुराना गाड़ी में लगा के देखेंगे जे साउंड हो रहा है नहीं है। नया सॉकर पुराना गाड़ी में साउंड नहीं हो रहा है, और पुराना सॉकर पुराना गाड़ी में या नया गाड़ी में दोनों में साउंड हो रहा है। तो